हेलो फ्रेंड्स, अगेन वेलकम बैक टू द चैनल अवनिश चंद्रा। मैं अवनिश आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं सीतामढ़ी आया हूँ और मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ सीतामढ़ी में एक नैनो कार का मॉडिफाई करके हेलीकॉप्टर बनाया गया है। और ये हेलीकॉप्टर सीतामढ़ी के बसवरिया में मेन रोड के जस्ट राइट साइड में है। वो मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ। तो वीडियो को थोड़ा भी स्किप न करें और वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फ्रेंड्स वीडियो में। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यही नैनो कार का मॉडिफाई किया हुआ है। सीतामढ़ी में फर्स्ट टाइम यह मॉडिफिकेशन किया गया है और यह पार्टी फंक्शन मैरिज के लिए यहाँ से रेंट पे मिलता है। यह कार नहीं एरो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा है। और इसमें पूरा में डेकोरेशन किया गया है, एलईडी लाइट से पूरा में डेकोरेशन किया गया है। तो नाइट का व्यूज मैं नहीं दे सकता फ्रेंड।
वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय।